नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित यादव है। मैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत IRS इन्फोटेक से कंप्यूटर हार्डवेयर का कोर्स कर रहा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि मदरबोर्ड पर रैम को कैसे इंस्टॉल करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, हमारे पास DDR2 रैम है और ये है हमारा एक मदरबोर्ड। इसमें ये हमारे रैम स्लॉट होते हैं जिन पर हम अपनी रैम को लगाते हैं। रैम हमारी रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। ये हमारे कंप्यूटर की स्पीड को मेंटेन करती है। इसमें हमारा डेटा तब तक सेव रहता है जब तक कि हमारा कंप्यूटर ऑन रहता है। इसको हम वोलाटाइल मेमोरी भी कहते हैं। इसमें डेटा हमारा टेम्परेरी सेव होता है। रैम को हमारे मदरबोर्ड पर इंस्टॉल करने के लिए सबसे मेन चीज़ होती है, इनके रैम पे हमारा इंडिकेशन बना होता है, इसको देखना होता है। रैम पे हमारा एक कट बना है, सेम हमारा कट होता है मदरबोर्ड पे। जैसा कि देख रहे हैं आप, ये लॉक लगे होते हैं, इनको लॉक को बाहर करना होता है और रैम की जो कट होते हैं इनको मैच करना होता है। और जब हम मैच कराएंगे और उसके बाद प्रेस करने पर हमारी रैम फिक्स हो जाती है। अगर ये हमारे जो कट होते हैं, अगर ये सही से फिक्स नहीं होंगे, जैसे कि अगर मैच नहीं होते हैं कट, तो हमारी ये रैम इस पर इंस्टॉल नहीं होगी। और जब मैच हो जाएंगे तभी रैम इंस्टॉल होगी। जैसा कि आप देख रहे हैं, रैम इंस्टॉल हो चुकी है। मैं अपने प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे एक अपॉर्चुनिटी दी जिससे मैं अपने आप को ग्रो कर सकूँ। धन्यवाद।